दोस्तों आज हम बात करते हैं सेट्रिजिन टेबलेट के बारे में। यह जो है एक एंटी एलर्जिक टेबलेट है। इसका उपयोग जो है जैसे सर्दी हो, जुकाम हो या कई दिनों से छींक आ रहा हो या खुजली हो रही हो तो आप इस टेबलेट का उपयोग कर सकते हैं। सेट्रिजिन टेबलेट खाने के बाद पेशेंट को नींद और सुस्तीपन क्यों बना रहता है? सेट्रिजिन जो होता है वो हमारे ब्रेन बैरियर को पार कर जाता है और जो है एचओ रिसेप्टर को ब्लॉक कर देता है, जिससे पेशेंट को नींद और सुस्ती पर निर्भर बना रहता है। इसीलिए डॉक्टर जो है इस टेबलेट को रात में ही लेने के लिए सलाह देते हैं।